तो आज जानेंगे कि कैसे सुने दिल के मीठे बोल। ये तो पहली बार इस्तेमाल करके देखेंगे। अरे भाई आज मौसम खुल गया, वरना तो अल्लाह इतनी तो हमारी जवानी ने हमको नहीं भिगाया जितना ये बरसात भिगा रही है। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू द व्लॉग। आज भी मिली है सुबह की क्लास से राहत। आज सारे काम अटूट निष्ठा से पूरे किए जाएंगे। कल ही पता लगा, मैं कल ही गया था। अब चलते हैं आज की प्रतियोगिता खेलने, या यूँ कहें प्रतियोगिता जीतने। ये रॉन्ग का सुना मैंने। रॉन्ग का सुना ब्रो। क्या था? नहीं, म्यूजिकल साउंड थी वो, हमारे को क्रेपिटस भी लग रही थी, रॉन्ग का भी लग रही थी। छोड़ो यार, समय के साथ चीज़ें आएंगी। दिल क्यों ये मेरा शोर करे, वो जो दिल शोर करता है ना, वो हम इससे सुनते हैं। तो आज जानेंगे कि कैसे सुने दिल के मीठे बोल। अब मान लीजिए कि ये मेरा दिल है कम हो गया है पर है, तो इसको निकाल के मैंने आपके सामने रख दिया। खुश मत हो जाइएगा, वो किसी और का है। पर अगर इमेजिन करना है बस कि ये हमारा राइट साइड है, ये हमारा लेफ्ट साइड है। लेफ्ट साइड मतलब लेफ्ट हार्ट, राइट साइड मतलब राइट हार्ट। लेफ्ट साइड में होता है हमारा लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट साइड में होता है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल। तो अब देखना ये है कि जब पल्मोनरी वेन से ब्लड लेफ्ट एट्रियम में आता है और लेफ्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ब्लड नीचे की तरफ आ जाता है। जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो हमारा जो माइट्रल वाल्व है वो बंद हो जाता है। ठीक, साथ ही साथ राइट हार्ट में क्या चल रहा होता है कि राइट हार्ट में वीना कावा से, सुपीरियर और इंफीरियर वीना कावा से राइट हार्ट में ब्लड आता है, और जब राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करना चालू करता है तो हमारे जो ट्राइकस्पिड वाल्व है वो बंद हो जाता है। अब देखना क्या है, अगर हमारे को
ऑस्कल्टेशन करना है। इस औजार से कहीं की भी आवाज़ें सुनने को कहते हैं ऑस्कल्टेशन। और आज सुनेंगे दिल की आवाज़, तो इसको हम कहेंगे कार्डियक ऑस्कल्टेशन। अब पहले जानना है कि कौन कौन से वैल्व्स होते हैं हार्ट में, क्योंकि जब भी कोई दरवाज़ा बंद होगा तो उसमें आवाज़ आएगी। अब वही आवाज़ हम इस स्टेथोस्कोप से सुनते हैं। तो हमारे हार्ट में 4 वैल्व्स होते हैं, माइट्रल, ट्राइकस्पिड, फिर आयोटिक और पल्मोनरी। माइट्रल और ट्राइकस्पिड को दोनों को मिलाकर हम बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व, क्योंकि वो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में होते हैं। और आयोटिक और पल्मोनरी वाल्व को मिलाकर हम बोलते हैं सेमील्यूनार वाल्व्स, क्योंकि उनका शेप ऐसा होता है। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, दोनों वेंट्रिकल्स लगभग साथ में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, और जब वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उससे जस्ट पहले जो माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व है वो बंद हो जाते हैं, जिससे कि ब्लड हमारा एट्रियम में ना जाए। तो इन बंद होने में माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व जब साथ में बंद होते हैं तो उसमें हमारे को फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देती है, जिसको हम कहते हैं S1 हार्ट साउंड या फिर लब। और जब हमारा सिस्टोल हो चुका होता है, पल्मोनरी और आयोटिक वाल्व जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं, जिससे कि ब्लड वापस हार्ट में ना आ पाए। और उनके बंद होने से सिस्टोल के जस्ट बाद और डायस्टोल से जस्ट पहले हमारे को सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देती है, जिसको हम कहते हैं डब या फिर S2 हार्ट साउंड। अब अगर इसको जल्दी से समराइज करें तो हमारे जो माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व हैं वो हमारे सिस्टोल के जस्ट पहले बंद होते हैं, और उनके बंद होने पे हमारी लब साउंड आती है या S1 साउंड आती है। और हमारे जब आयोटिक और पल्मोनरी वाल्व क्लोज होते हैं, सिस्टोल के जस्ट बाद क्लोज होते हैं और डायस्टोल के जस्ट पहले क्लोज होते हैं, और उनके क्लोज होने पे जो साउंड आती है उसको हम कहते हैं S2 या डब। अब अगर इसको एक साइक्लिक वे में समझें तो S1 साउंड सबसे पहले आएगी, फिर सिस्टोल होगा, फिर S2 साउंड आएगी और फिर डायस्टोल होगा। तो S1 सिस्टोल, S2 डायस्टोल, ऐसे हमारी ये साइकिल चलती है। तो अब अगर इतना समझ आ गया है तो इसको जहन में उतार लो। जब भी दिल धड़केगा पहली आवाज़ जो आएगी वो S1 होगी या लब होगी, फिर उसके बाद वो सिस्टोल करेगा, फिर दूसरी जो आवाज़ आएगी वो S2 या डब होगी, और उसके जस्ट बाद डायस्टोल करेगा, फिर ये साइकिल कंटिन्यू करेगी। अब भैया हमारे पास ये ज्ञान भी है, ठीक, ये औजार भी है। अब इस औजार को रखना कहाँ पर है? अगर ऊपर रख दिया या नीचे रख दिया तो पेशेंट को अच्छा लगेगा नहीं। तो कार्डियक ऑस्कल्टेशन के कुछ एरियाज़ होते हैं जहाँ पर स्पेसिफिक वाल्व की आवाज़ बहुत अच्छे से सुनाई देती है। तो ऐसे 4 एरियाज़ होते हैं और एक बोनस होता है, उसकी बात करते हैं। अब ये मेरा लेफ़्ट साइड है, ठीक, मेरे को कार्डियक ऑस्कल्टेशन करना है। अब जो आयोटा होती है वो लेफ़्ट साइड से इस तरफ जाती है, लेफ़्ट टू राइट, लेफ़्ट हार्ट से निकलती है और राइट साइड में जाएगी। ऐसे जो पल्मोनरी आर्टरी है वो राइट साइड से निकलेगी और लेफ़्ट की तरफ को थोड़ा जाएगी। तो अगर मैं देखूं, पहला जो एरिया होता है उसको हम कहते हैं आयोटिक एरिया, ठीक। दूसरा जो होता है वो होता है हमारा पल्मोनरी एरिया, तीसरा होता है हमारा ट्राइकस्पिड एरिया, और चौथा होता है हमारा माइट्रल एरिया। अब ये कहाँ कहाँ पर होते हैं बहुत जल्दी से समझते हैं कि इंटरकोस्टल स्पेस हमारे को पता है कहाँ कहाँ पर होते हैं। तो अगर मैं कहूँ कि आयोटिक एरिया है तो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट राइट टू द स्टर्नम, यहाँ पर हमारा आयोटिक एरिया होगा। फिर उसके बाद सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट लेफ्ट टू द स्टर्नम हमारा पल्मोनरी एरिया होता है। फिर फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस जस्ट लेफ्ट टू द स्टर्नम हमारा ट्राइकस्पिड एरिया होता है। और फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस इन द मिड क्लैविकुलर लाइन हमारा
माइट्रल एरिया होता है। अब बिल्कुल नापने की ज़रूरत नहीं है कि भाई हाँ ये नाप के हम अपना स्ट्रेंथ रखेंगे, एक आइडिया लग जाता है, उस पर लगा के हम स्ट्रेंथ रखते हैं। एक एरिया और होता है जिसको हम कहते हैं अर्ब्स पॉइंट। वो अर्ब्स पॉइंट कहाँ पर होता है? थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस, जस्ट मतलब यहाँ से नापा हमने थर्ड इंटरकॉस्टल स्पेस जस्ट लेफ्ट टू द स्टर्नम, ये अर्ब्स पॉइंट होता है और ये दोनों के बीच में है, तो इसमें S1 और S2 सबसे क्लियर सुनाई देती है। तो APTM, आयोटिक, पल्मोनरी, ट्राइकस्पिड और माइट्रल। अब मैंने कहा था कि आयोटिक और पल्मोनरी वाल्व जब क्लोज होते हैं तो हमारी S2 सुनाई देती है, और माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व जब क्लोज होते हैं तो हमारी S1 सुनाई देती है। तो S1 सबसे बढ़िया कहाँ पर सुनाई देगी? माइट्रल और ट्राइकस्पिड में। और हमारा S2 कहाँ पर सबसे बढ़िया सुनाई देगी? वो है आयोटिक और पल्मोनरी में। ठीक, अब अगर भैया दो ही हार्ट साउंड हमारे को सुननी थी तो ये 4 एरियाज को ऑस्कल्टेट करने की क्या ज़रूरत है? मैंने कहा कि अगर आपको सिर्फ आयोटिक वाल्व की कोई पैथोलॉजी देखनी है और उससे कोई साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो आपको सबसे बढ़िया कहाँ पर सुनाई देगी? वो आयोटिक एरिया में। पल्मोनरी वाल्व की कोई पैथोलॉजी, उससे कोई आवाज़ निकल रही हो, वो पल्मोनरी वाल्व में पल्मोनरी एरिया में सबसे बढ़िया सुनाई देगी। ऐसे ही अगर ट्राइकस्पिड या माइट्रल की है तो वो रेस्पेक्टिव एरियाज में सबसे बढ़िया सुनाई देगी। और ये S1 और S2 के चक्कर में भूल मत जाना कि इन दोनों के बीच में भी कुछ काम हो रहा होता है। जैसे कि S1 और S2 के बीच में अगर कोई आवाज़ सुनाई दी तो वो सिस्टोल के टाइम पे आवाज़ आ रही है, और S2 और S1 के बीच में कोई आवाज़ सुनाई दी तो वो डायस्टोल के टाइम पे आवाज़ आ रही है। तो ये कान में लगाया और इन चार जगह पे आराम से रख के समय दे के सुनने की कोशिश करिए। अब भैया आपने बता तो दिया कि ये आवाज़ आती हैं पर सुनाई कैसे देती हैं, ये तभी जान पाओगे जब इस चीज़ को उठाओगे, अपने कान में लगाओगे और अपने आप को सुनने की कोशिश करोगे, अपने दिल की आवाज़ सुनने की कोशिश करोगे। अब नॉर्मल साउंड तब तक नहीं जानी जा सकती जब तक आपको नॉर्मल नहीं पता है। तो रोज़ उठ के भाई स्टेप लगा के अपनी हार्ट साउंड सुनने की कोशिश करो। अब नॉर्मल हार्ट साउंड्स किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये औजार जितनी ज़्यादा से ज़्यादा छातियों को छुएगा उतना दिल का शोर, मधुर आवाज़ लगने लगेगा। तो जाओ और जितने ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट्स को ऑस्कल्टेट कर सकते हो करने की कोशिश करो। मोमो खाने का मन था पर अब ऑथेंटिक चाइना में मिलते हैं ना मोमोज। चाइना में नहीं मिलते, जापान में पता नहीं, जहाँ पर भी मिलते हैं वहाँ के ऑथेंटिक मोमो नहीं होते, डम्पलिंग होते हैं। ऑथेंटिक डम्पलिंग खाने हैं। ये तो पहली बार इस्तेमाल करके देखेंगे ज़िंदगी में। और सामने है हमारा दूसरा घर। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। चलिए।